जब एक हाथी छोटा होता है तो उसके पैर में एक पतली रस्सी बांध दी जाती है। वो रस्सी इतनी टाइट होती है कि हाथी चाहकर भी खुद को छुड़ा नहीं पाता। छोटा हाथी दिन रात जोर लगाता खुद को आजाद करने की कोशिश करता, लेकिन रस्सी कभी नहीं टूटती। आखिरकार वो हार मान जाता है। सालों बाद जब वो हाथी बहुत ही बड़ा और ताकतवर बन जाता है, तब भी लोग उसी पतली रस्सी से उसे बांधते हैं। अब वो इतनी ताकत रखता है कि झटके से रस्सी को तोड़ सकता है, फिर भी वो एक कदम भी नहीं चलता। बट वाई? क्योंकि उसके दिमाग में अब भी पुरानी सोच बैठी है कि रस्सी उससे ज्यादा ताकतवर है। असल में उसे रोकने वाली रस्सी नहीं, बल्कि उसका खुद पर शक है। कभी कभी हमें भी यही लगता है कि हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन सच्चाई ये है कि जो चीज हमें रोक सकती है वो हकीकत नहीं, हमारी सोच है।